आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं इस डंडे को अपने हाथ में क्यों लिया हूँ, तो गाइस बात कुछ ऐसी है। तो अभी बिलाई आ रही थी मेरे छत पे, इसलिए मैं इस पैने को अपने हाथ में लिया हूँ, क्योंकि मेरे सारे परिंदे खुले हुए थे। और आप लोग यहाँ पे देख ही सकते हैं मेरे खरगोश यहाँ पे घास खा रहे हैं अभी, और मेरे दोनों कबूतर अंदर है। और आप लोग देख ही सकते हैं कितने मस्तियाँ कर रहे हैं अंदर। तो तभी मेरी नजर जाती है ऊपर, तो मैं देखता हूँ गाइस मेरे बगल वाले छत पे एक कबूतर आके बैठा था यहाँ पे, आप लोग देख ही सकते हैं इसको। उसके बाद मेरा भाई जाता है लॉफ्ट में और एक एक कर मेरे दोनों कबूतरों को निकाल देता है बाहर। उसके बाद मेरा खरगोश है जो आकर कबूतरों के लॉफ्ट में बैठा हुआ है, और आप लोग देख ही सकते हैं यहाँ पे दोनों कबूतर अभी बैठे हुए हैं। तो चलिए इन लोग को डिस्टर्ब ना करते हुए हम लोग वीडियो की समाप्ति करते हैं। तो गाइस आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।